हेलो गाइस, देख सकते हो हमारे यहाँ पर चुका है ट्रैक्टर। और अभी देखो ये बेचारा बहुत कोशिश कर रहे हैं, पर यहाँ में ट्रैक्टर निकलने वाला नहीं है। ट्रैक्टर नाम है आइसर। देखो यार भैया क्या क्या कर रहे हैं। ओ भाई साहब, ओके। निकल तो गया भाई साहब।